बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मौसमियाती तब्दीली की वजह से होने वाली सांस की बीमारियों पर आज की वीडियो में बात होगी। परिंदों के बीमारियों के मतलब इस वीडियो में परिंदों के रेस्पिरेटरी सिस्टम के मतलब और इनकी बीमारियों के मतलब और इलाज मुआवजा पर बात करेंगे। इसके लिए बहुत बेहतरीन और सस्ती तरीन दुआ का तरीका इस्तेमाल आपसे शेयर किया जाएगा। इंतहाई कम कीमत पर बआसानी मुयस्सर होने वाली दुआ एमिसोल अमोनियम क्लोराइड मोटस के नाम से मुयस्सर हो जाती है। इसमें 450 ml, 120 ml और 60 ml की छोटी पैकिंग भी बआसानी दस्तयाब हो जाती है। इस दुआ को परिंदों पर बहुत बेहतरीन नताइज हासिल हुए हैं। इसको पानी में मिलाकर रोज़ाना 8 घंटे अपने बर्ड्स को पिलाकर इंतहाई बेहतरीन रिज़ल्ट हासिल किए जा सकते हैं। आपके चिकन को सांस की तंगी हो, खांसी, गले के मसाइल हों, छाती के जमाव और सांस की नाली को बलगम से साफ़ करना हो, या बलगम की वजह से चिकन को सांस लेने में दुश्वारी का सामना हो, खांसी की वजह से रेस्पिरेटरी सिस्टम के अज़ा में सोजश हो गई हो, तो ऐसी सूरत हाल में एमिसोल यानी अमोनियम क्लोराइड सिरप को पानी में मिलाकर देने से शानदार रिज़ल्ट मिलते हैं। इस दवा यानी एमिसोल की हर 5 ml की मिकदार में शामिल आधा टोडा विस्का, 50 mg ग्लिसराइजा ग्लाइब्रा, 50 mg अल्थिया ऑफिशियलस, 50 mg मालवस सेल्वेस्ट्रस, 25 mg अमोनियम क्लोराइड, 70 mg हर 5 ml यानी 1 चम्मच में बयान करदा अज्जा शामिल होते हैं, जो परिंदों के अपर एंड लोअर रेस्पिरेटरी सिस्टम यानी ऊपर वाले अज़ा और अंदरूनी नीचे वाले अज़ा सांस के अज़ा पर बेहतरीन काम करती है। निज़ाम तनफ़्फ़ुस के असाबी सोजश यानी निज़ाम तनफ़्फ़ुस के अज़ा की जितनी भी सोजश, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बंद नाक, छाती के जमाव पर इस अंदाज से असर दिखाते हैं कि चिकन्स को पहली ही खुराक से बहुत रिलीफ मुयस्सर होता है। इसमें मौजूद नमकियात की मौजूदगी की वजह से गला, मुंह, सांस की नाली यानी ट्रैकिया को बेहतर करने और इनकी सफाई और स्वेलिंग यानी सोजश को मुकम्मल आराम पहुंचाने में बहुत मुफीद माने जाते हैं। ब्रोंकाई की पुरानी सोजश के मसाइलों और CRD और CCRD के लिए बहुत बेहतर दवा है। इसको आपने 1 लीटर ताज़ा साफ़ सुथरे पानी में 2 चम्मच अमोनियम क्लोराइड सिरप शामिल करके लगातार 8 घंटे और मुसलसल 8 से 10 दिन तक अपने चिकन को पीने के लिए देना है। और अगर छोटे चिक्स को पिलाना हो तो इस दवा की 1 चम्मच 1 लीटर पानी में मिलाकर देंगे लगातार 4 घंटों के लिए रोज़ाना और मुसलसल 3 से 5 दिन के लिए। इसे आप 4-4 घंटों के 2 पानी बना लें, सुबह और शाम के पानी में दें। अगर चिक्स को देना हो तो बयान करदा मिकदार से 2-2 घंटों के 2 पानी बनाकर पिलाएंगे। इसके अलावा अगर बलगम बहुत ज़्यादा आ रही हो या आँख नाक से पानी बहता दिखाई दे तो 1 चम्मच दारचीनी का पाउडर लेना है। इस 1 लीटर पानी यानी 2 चम्मच वाला जो आप पानी बनाएंगे उस 1 लीटर पानी में 2 चम्मच सिरप के मिक्स करें और 1 चम्मच दारचीनी का पाउडर इस अमीज़े में शामिल करके देना है। इससे बहुत ही शानदार आपको नताइज मिलेंगे। चिक्स की मिकदार खुराक इससे आधी होगी। मज़ीद इन्फॉर्मेशन और रेस्पिरेटरी सिस्टम की बेहतरी के लिए हमारे चैनल पर वीडियोज़ पड़ी हैं। इन्हें देखकर अपने बर्ड्स को तंदुरुस्त करने और बीमारी से निजात दिलाने में बहुत मदद मिलेगी। उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें ताकि हमारी हौसला अफजाई होती रहे, और आपके कमेंट्स करके बताइएगा कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी। थैंक्स फॉर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल डॉक्टर बर्ड फार्मिंग। अस्सलाम वालेकुम।